हेलो फ्रेंड्स लताज इंडियन कुकिंग में आप सभी का स्वागत है अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ सब्सक्राइब बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाए कृपया लाइक करें यदि आपके कोई प्रश्न है तो कमेंट में पूछिए और अपना अनुभव भी कमेंट में लिखें दही बनाने की विधि ये मैंने एक लीटर दूध लिया है उसको मैं एक उबाले आने तक गरम करूंगी और फिर बाद में गैस बंद कर देंगे हमारी उबाल उफन आ गया है और मैंने गैस बंद कर दिया है ये दूध को हम रूम टेम्परेचर पे करीब आधा से पौन घंटा के बाद हम उसमें जावन डालेंगे हमारे पास जो दही होगा मेलवन जिसको गुजराती में बोलते हैं वो हम एक चम्मच भर के डालेंगे मैं इत, अब ये रूम टेम्परेचर पे हमारा दूध ठंडा हो गया है अब मैं इसमें इतना दही डालूंगी जावन है हमारा जावन डालने के बाद मैं इसको ये मिक्स कर लूँगी ये हमारा दही अच्छे से जावन उसमें मिक्स हो जाएगा और कल सुबह ये मैंने रात को दूध गरम किया है कल सुबह तक अच्छे से दही जम जाएगा तो दोस्तों ये हमारा दही जम गया है अच्छे से जम गया है अब हम इसको एक कॉटन के कपड़े में पतला जैसा कपड़ा हो उसमें हम उसको दही को डाल देंगे ये दही हम लोग कॉटन के कपड़े में डाल देंगे और उसे फिर हम लोग बांध के चार से छ घंटे के लिए रख देंगे जिससे हमारा ये दही का सारा पानी निकल जाएगा और चक्का जैसा दही जम जाएगा उससे फिर हम श्रीखंड बनाएंगे एक बात ध्यान रहना चाहिए कि हमारा ये दही खट्टा नहीं होना चाहिए तुरंत के तुरंत रात को दही जमाया है और उसी से हम लोग श्रीखंड बनाएंगे देखिए दोस्तों इस तरह से हमें अब इसको बांध के रखना है मैं इसको रस्सी से बांध लूंगी और फिर नीचे हम लोग एक पतेला रखेंगे ऐसा इस तरह से हमारा चार से छह घंटे में दही में से सारा पानी निकल जाएगा उसके बाद में आपको दिखाती हूं अब मैं इसको रस्सी से बांध दूंगी दही भी मैंने फुल क्रीम दूध से ही जमाया है लो फैट मिल्क वाला दूध नहीं लेना है फुल क्रीम मिल्क से ही दही को जमाना है तो ये हमारा इस तरह से रेडी हो जाएगा और अब हम इसको चार से छः घंटे के लिए रख देंगे दही को मैंने पूरी रात भर बांध के रखा था अभी हम इसको खोलेंगे आप देख सकते हैं इसमें से पानी इतना निकल चुका है और ये हार्ड भी हो चुका है देखिए दोस्तों ये हमारा बिल्कुल पानी रहित चक्का रेडी है अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ सब्सक्राइब बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं, कृपया लाइक करें यदि आपके कोई प्रश्न है तो कमेंट में पूछिए और अपना अनुभव भी कमेंट में लिखें